नित्य पढ़ें श्री दुर्गा कवच। ऋषि मार्कंडेय ने पूछा जभी, दया करके ब्रह्मा जी बोले तभी, कि जो गुप्त मंत्र है संसार में, है सब शक्तियाँ जिसके अधिकार में। हर एक का जो कर सकता उपकार है, जिसे जपने से बेड़ा ही पार है। पवित्र कवच दुर्गा बलशाली का, जो हर काम पूरा करे सवाली का। सुनो मार्कंडेय मैं समझाता हूँ, मैं नव दुर्गा के नाम बतलाता हूँ। कवच की मैं सुंदर चौपाई बना, जो अत्यंत है गुप्त देऊं बता। नवदुर्गा का कवच ये पढ़े जो मन चित लाए, उस पे किसी प्रकार का कभी कष्ट न आए। कहो जय जय महारानी की, जय दुर्गा अष्ट भवानी की। पहली शैलपुत्री कहलावे, दूसरी ब्रह्मचारिणी मन भावे, तीसरी चंद्र घंटा शुभ नाम, चौथी कुष्मांडा सुखधाम, पांचवी देवी अस्कंद माता, छठी कात्यायनी विख्याता, सातवीं काल रात्रि महामाया, आठवीं महागौरी जग जाया, नौवीं सिद्धदात्री जग जाने। नवदुर्गा के नाम बखाने, महासंकट में वन में रण में, रोग कोई उपजे निज तन में। महाविपत्ति में व्यवहार में, मान चाहे जो राज दरबार में। शक्ति कवच को सुने सुनाए, मनोकामना सिद्ध नर पाए। चामुंडा है प्रेत पर वैष्णवी गरुड़ सवार, बैल चढ़ी महेश्वरी हाथ लिए हथियार। हंस सवारी वाराही की, मोर चढ़ी दुर्गा कौमारी। लक्ष्मी देवी कमल आसीना, ब्रह्मी हंस चढ़ी ले वीणा। ईश्वरी सदा बैल असवारी, भक्तन की करती रखवारी। शंख चक्र शक्ति त्रिशूला, हल मसूल कर कमल के फूला। दैत्य नाश करने के कारण, रूप अनेक की ने है धारण। बार बार चरणन सिर नाऊं, जगदम्बे के गुण को गाऊं। कष्ट निवारण बलशाली माँ, दुष्ट संहारण महाकाली माँ। कोटि कोटि माता प्रणाम, पूर्ण की जो मेरे काम। दया करो बलशालिनी, दास के कष्ट मिटाओ। चमन की रक्षा को सदा, सिंह चढ़ी माँ आओ। कहो जय जय महारानी की, जय दुर्गा अष्ट भवानी की। अग्नि से अग्नि देवता, पूर्व दिशा में इंद्री, दक्षिण में वाराही मेरी, नेत्रत में खड़ग धारणी। वायु में माँ मृगवाहिनी, पश्चिम में देवी वारुणी, उत्तर में माँ कौमारी जी, ईशान में शूलधारी जी। ब्रह्माणी माता अर्श पर, माँ वैष्णवी इस फर्श पर। चामुंडा 10 दिशाओं में, हर कष्ट तुम मेरा हरो। संसार में माता मेरी रक्षा करो रक्षा करो। सम्मुख मेरे देवी जया, पाछे हो माता विजया। अजिता खड़ी बाएं मेरे, अपराजिता दाएं मेरे। उधोतनी माँ शिखा की, माँ उमा देवी सिर की ही। मालाधारी ललाट की, और भृक्टी की माँ यशस्वनी। भृक्टी के मध्य त्रिनेत्रा, जम घंटा दोनों नासिका। काली का पोलों की करण, मूलों की माता शंकरी। नासिका में अंश अपना, माँ सुगंधा तुम धरो। संसार में माता मेरी रक्षा करो रक्षा करो। ऊपर व नीचे होठों की माँ चर्चिका, अमृत कली। जीभा की माता सरस्वती, दांतों की कौमारी सती। इस कंठ की माँ चंडिका, और चित्रघंटा घंटी की। कामाक्षी माँ ठोड़ी की माँ मंगला, इस वाणी की। ग्रीवा की भद्रकाली माँ, रक्षा करे बलशाली माँ। दोनों भुजाओं की मेरे रक्षा करे धनुधारिणी। दो हाथों के सब अंगों की रक्षा करे जगतारिणी। सुलेश्वरी कुलेश्वरी महादेवी शोक विनाशिनी। छाती सतनों और कंधों की रक्षा करे जगवासिनी। हृदय उदर और नाभि के कट भाग के सब अंगों की ग्रह मेश्वरी। माँ पूतना जग जननी श्यामा रंग की। घुटनों जंघाओं की करे रक्षा वो विंध्यवासिनी। टखनों व पाँवों की करे रक्षा वो शिव की दासनी। रक्त मांस और हड्डियों से जो बना शरीर, आंतों और पित्तवास में भरा अगन और नीर। बल बुद्धि अहंकार और प्राण अपान समान, सत्य रज तम के गुणों में फंसी है ये जान। धार अनेकों रूप ही, रक्षा करियो आन। तेरी कृपा से ही माँ चमन का है कल्याण। आयु यश और कीर्ति, धन संपत्ति परिवार। ब्रह्माणी और लक्ष्मी पार्वती जगतार। विद्या दे माँ सरस्वती, सब सुखों की मूल। दुष्टों से रक्षा करो हाथ लिए त्रिशूल। भैरवी मेरी भार्या की रक्षा करो हमेश। मान राज दरबार में देवें सदा नरेश। यात्रा में दुख कोई ना मेरे सर पर आए। कवच तुम्हारा हर जगह मेरी करे सहाय। है जगजननी कर दया इतना दो वरदान, लिखा तुम्हारा कवच ये पढ़े जो निश्चय मान।
मनवांछित फल पाए वह मंगल मोद बसाए। कवच तुम्हारा पढ़ते ही नवनिधि घर आए। ब्रह्मा जी बोले सुनो मार्कंडे, ये दुर्गा कवच मैंने तुमको सुनाया। रहा आज तक था गुप्त भेद सारा, जगत की भलाई को मैंने बताया। सभी शक्तियाँ जग की करके एकत्रित है, मिट्टी की देखो इसे जो पहनाया। चमन जिसने श्रद्धा से इसको पढ़ा, जो सुना तो भी मुँह मांगा वरदान पाया। जो संसार में अपने मंगल को चाहे, तो हरदम यही कवच गाता चला जा। बियावान जंगल दिशाओं दशों में, तू शक्ति की जय जय मनाता चला जा। तू जल में तू थल में तू अग्नि पवन में, कवच पहन कर मुस्कुराता चला जा। निडर हो विचर मन जहाँ तेरा चाहे, चमन कदम आगे बढ़ाता चला जा। तेरा मान धन धाम इससे बढ़ेगा, तू श्रद्धा से दुर्गा कवच को जुगाए। यही मंत्र यंत्र यही तंत्र तेरा, यही तेरे सिर से है संकट हटाए। यही भूत और प्रेत के भय का नाशक, यही कवच श्रद्धा व भक्ति बढ़ाए। इसे नित्य प्रति चमन श्रद्धा से पढ़कर, जो चाहे तो मुँह मांगा वरदान पाए। इस स्तुति के पाठ से पहले कवच पढ़ें, कृपा से आदि भवानी की बल और बुद्धि बढ़े। श्रद्धा से जपता रहे जगदम्बे का नाम, सुख भोगे संसार में अंत मुक्ति सुखधाम। कृपा करो मातेश्वरी बालक चमन नादान, तेरे दर पर आ गिरा करो मैया कल्याण। जय माँ काली। पहला अध्याय दोहा। वंदो गौरी गणपति शंकर और हनुमान, राम नाम प्रभाव से सबका है कल्याण। गुरुदेव के चरणों की रज मस्तक पे लगाऊं, शारदा माता की कृपा लेखनी का वर पाऊं। नमो नारायण दास जी विप्रण कुल श्रृंगार, पूज्य पिता की कृपा से उपजे शुद्ध विचार। वंदु संत समाज को वंदु भक्तन भेक, जिनकी संगत से हुए उल्टे सीधे लेख। आदि शक्ति की वंदना करके शीश नवाऊं, सप्तशती के पाठ की भाषा सरल बनाऊं। क्षमा करें विद्वान सब जान मुझे अनजान, चरणों की रज चाहता बालक चमन नादान। घर घर दुर्गा पाठ का हो जाए प्रचार, आदि शक्ति की भक्ति से होगा बेड़ा पार। कलयुग कपट कियो निज डेरा, कर्मों के वश कष्ट घनेरा। चिंता अगन में निस्दिन जरही, प्रभु का सिमरन कभू न करही। ये स्तुति लिखित इनके कारण, दुख नाशक और कष्ट निवारण। मारकंडे ऋषि करे बखाना, संत सुनई लावे निज ध्याना। सवा रोचिप नामक मनवंतर में, सुरथ नामी राजा जग भर में। राज करत जब पड़ी लड़ाई, युद्ध में मरी सभी कटकाई। राजा प्राण लिए तब भागा, राजकोष परिवार त्यागा। सचिवन बांटियों सभी खजाना, राजन ममये बन में जाना। सुनी खबर अति भयो उदासा, राजपाट से हुआ निराशा। भटकत आयो एक बन माही, मेधा मुनि के आश्रम जाहि। दोहा। मेधा मुनि का आश्रम था कल्याण निवास, रहने लगा सुरत वहाँ बन संतन का दास। एक दिन आया राजा को अपने राज्य का ध्यान, चुपके आश्रम से निकल पहुँचा बन में आन। मन में शोक अति उपजाए, निज नैन से नीर बहाए। पूर्व ममता अति दुख लागा, अपने आप को जान अभागा। मन में राजन करे विचारा, कर्मन वश पायो दुख भारा। रहे न नौकर आज्ञाकारी, गई राजधानी भी सारी। विदना मोहे भयो विपरीता, निज दिन रहूं विपन भय बीता। देव करोगे कभू सहाई, काटो मोरी विपदा सिर आई। सोचत सोच रहियो भुआला, आयो वैश्य एक तेहि काला। तिन राजा को कीन प्रणामा, वैश्य समाधि कहियो निज नामा। दोहा। राजा कहे समाधि से कारण दो बतलाइए, दुखी हुए मन मलिन से क्यों इस वन में आए। आह भरी उस वैश्य ने बोला हो बेचैन, सुमिरन कर निज दुख का भर आए जलनैन। वैश्य कष्ट मन का कह डाला, पुत्रों ने है घर से निकाला। छीन लियो धन संपत्ति मेरी, मोरी जान विपत ने घेरी। घर से धक्के खा वन आया, नारी ने भी दगा कमाया। संबंधी स्वजन सब त्यागे, दुख पाएंगे जीव अभागे। फिर भी मन में धीर न आवे, ममता वश हरदम कल्पावे। दोहा। मेरे रिश्तेदारों ने किया नीचों का काम, फिर भी उनके बिना न आए मुझे आराम। सुरथ ने कहा मेरा भी ख्याल ऐसा, तुम्हारा हुआ ममता वश हाल जैसा। चले दोनों दुखिया मुनि आश्रम आए, चरण सिर निवाकर वचन ये सुनाए। ऋषि राजकर कृपया बतलाइएगा, हमें वेद जीवन का बतलाइएगा। जिन्होंने हमारा निरादर किया है, हमें हर जगह ही बेआदर किया है। लिया छीन धन और सर्वस्व है जो, किया खाने तक से भी बेबस है जो। ये मन फिर भी क्यों उनको अपनाता है, उन्हीं के लिए
क्यों ये घबराता है? हमारा ये मोह तो छुड़ा दीजिएगा, हमें अपने चरणों लगा लीजिएगा। बिनती उनकी मानकर मेधा ऋषि सुजान उनके धीरज के लिए कहे ये आत्मज्ञान। ये मोह ममता अति दुखदाई, सदा रहे जीवों में समाई। पशु पक्षी नर देव गंधर्वा ममता वश पावे दुख स्रवा। ग्रह संबंधी पुत्र और नारी सबने ममता झूठी डारी। यद्यपि झूठ मगर ना छूटे, इसी के कारण कर्म है फूटे। ममता वश चिड़ी चोग चुगावे, भूखी रहे अपने बच्चों को खिलावे। ममता ने बांधे सब प्राणी, ब्राह्मण डोम ये राजा रानी। ममता ने जग को बोराया, हर प्राणी का ज्ञान भुलाया। ज्ञान बिना हर जीव दुखारी, आए सर पर विपता भारी। तुमको ज्ञान यथार्थ नहीं, तभी तो दुख मानो मन माही। दोहा, पुत्र करे माँ बाप को लाख बार धिक्कार। माता पिता छोड़े नहीं फिर भी झूठा प्यार। योग निद्रा इसी तो ममता का है नाम, जीवों को कर रखा है इसी ने बेआराम। भगवान विष्णु की शक्ति ये, भक्तों की खातिर भक्ति ये। महामाया नाम धराया है, भगवती का रूप बनाया है। ज्ञानियों के मन को हरती है, प्राणियों को बेबस करती है। ये शक्ति मन भरमाती है, ये ममता में फंसाती है। ये जिस पर कृपा करती है उनके दुखों को हरती है। जिसको देती वरदान है ये, उसका करती कल्याण है ये। यही विद्या कहलाती है, विद्या भी बन जाती है। संसार को तारने वाली है, यही दुर्गा महाकाली है। संपूर्ण जग की मालिक है, ये कुल सृष्टि की पालक है। ऋषि से पूछा राजा ने, कारण तो बतलाओ, भगवती की उत्पत्ति का भेद हमें समझाओ। मुनि मेधा बोले, सुनो ध्यान से। मगन निद्रा में विष्णु भगवान थे आराम से शेष शैया पे वो। असुर मधु कैटभ वहाँ प्रगटे दो। श्रवण मैल से प्रभु के लेकर जन्म, लगे ब्रह्मा जी को वो करने खत्म। उन्हें देख ब्रह्मा जी घबरा गए, लखी निद्रा प्रभु की तो चकरा गए। तभी मगन मन ब्रह्मा स्तुति करी कि इस योग निद्रा को त्यागो हरि। कहा शक्ति निद्रा तू बन भगवती, तू स्वाहा तू अम्बे, तू सुख संपत्ति, तू सावित्री संध्या विश्व आधार, तू उत्पत्ति पालन व सहार तू। तेरी रचना से ही ये संसार है, किसी ने ना पाया तेरा पार है। गदा शंख चक्र पदम हाथ ले, तू भक्तों का अपने सदा साथ दे। महामाया तब चरण ध्याऊं, तुमरी कृपा अभय पद पाऊं। ब्रह्मा विष्णु शिव उपजाए, धारण विविध शरीर कर आए। तुमरी स्तुति की ना जाए, कोई ना पार तुम्हारा पाए। मधु कैटभ मोहे मारन आए, तुम बिन शक्ति कौन बचाए। प्रभु के नेत्र से हट जाओ, शेष शैया से इन्हें जगाओ। असुरों पर मोह ममता डालो, शरणागत को देवी बचा लो। सुन स्तुति प्रगटी महामाया, प्रभु आँखों से निकली छाया। तामसी देवी नाम धराया, ब्रह्मा खातिर प्रभु जगाया। योग निद्रा के हटते ही प्रभु उघाड़े नैन, मधु कैटभ को देख कर बोले क्रोधित बैन। ब्रह्मा मेरा हंस है, मार सके ना कोई, मुझसे बल अजमाने को लड़ देखो तुम दोए। प्रभु गदा लेकर उठे करने दैत्य सहार, पराक्रमी योद्धा लड़े वर्ष वो 5000। तभी देवी महामाया ने दैत्यों के मन भरमाए, बलवानों के हृदय में दिया अभिमान जगाए। अभिमानी कहने लगे, सुन विष्णु धर ध्यान, युद्ध से हम प्रसन्न हैं, मांगो कुछ वरदान। प्रभु थे कोतक कर रहे, बोले इतना हो, मेरे हाथों से मरो, वचन मुझे ये दो। वचन बद्ध व राक्षस जल को देख अपार, काल से बचने के लिए कहते शब्द उचार। जल ही जल चहु ओर है, ब्रह्मा कमल विराज। मारना चाहते हो हमें तो सुनिए महाराज, वध की जो उस जगह पे जलना जहाँ दिखाए। प्रभु ने इतना सुनते ही जांघ पे लिया लिटाए। चक्र सुदर्शन से दिए दोनों के सिर काट, खुले नैन रहे दोनों के देखत प्रभु की बाट। ब्रह्मा जी की स्तुति सुन प्रगटी महामाया, पाठ पढ़े जो प्रेम से उसकी करे सहाय। शक्ति के प्रभाव का पहला ये अध्याय, चमन पाठ कारण लिखा सहजे शब्द बनाए। श्रद्धा भक्ति से करो शक्ति का गुणगान, रिद्धि सिद्धि नव निधि दे करे दाती कल्याण। जय माँ काली। दूसरा अध्याय, दुर्गा पाठ का दूसरा शुरू करूं अध्याय, जिसके सुनने पढ़ने से सब संकट मिट जाए। मेधा ऋषि बोले, तभी सुन राजन धर ध्यान, भगवती देवी की कथा करे सबका कल्याण। देव असुर भयो युद्ध अपारा, महिषासुर दैतन सरदारा। योद्धा बलि इंद्र से भिड़ियो, लड़ियो वर्ष शतरण ते ना फिरियो। देव सेना तब भागी भाई, महिषासुर इंद्रासन पाई। देव ब्रह्मा सब करे पुकारा, असुर राजन लियो छीन हमारा। ब्रह्मा देवन संग पधारे, आए विष्णु शंकर द्वारे। कही कथा भर नैनन नीरा, प्रभु देत असुर बहु पीरा। सुन शंकर विष्णु अकुलाए, भवें तनि मन क्रोध बढ़ाए। नैन भये त्रिदेव के लाला, मुखन ते निकलियो तेज विशाला। तब त्रिदेव के अंगों से निकली
तेज अपार, जिनकी ज्वाला से हुआ उज्ज्वल सब संसार। सभी तेज इक जा मिल जाई, अतुल तेज बल परियो लखाई। ताही तेज सो प्रगटी नारी, देख देव सब भयो सुखारी। शिव के तेज ने मुख उपजायो, धर्म तेज ने केश बनायो। विष्णु तेज से बनी भुजाएं, कुछ में चंदा तेज समाये। नासिका तेज कुबेर बनाई, अग्नि तेज त्रिनेत्र समाई। ब्रह्म तेज प्रकाश फैलाए, रवि तेज ने हाथ बनाए। तेज प्रजापति दांत उपजाए, श्रवण तेज वायु से पाए। सब देवन जब तेज मिलाया, शिवा ने दुर्गा नाम धराया। अट्ठहास कर करजी जब, दुर्गा आदि भवानी। सब देवन ने शक्ति ये माता करके मानी। शुंभ ने त्रिशूल चक्र विष्णु ने दीना, अग्नि से शक्ति और शंख वरण से लीना। धनुष बाण तरकश वायु ने भेंट चढ़ाया, सागर ने रत्नों का माँ को हार पहनाया। सूर्य ने सब रोम किए रोशन माता के, ब्रज दिया इंद्र ने हाथ में जगदाता के। एरावत ने गले की घंटी ही दे डारी, सिंह हिमालय ने दीना करने को सवारी। काल ने अपना खड़ग दिया फिर शेष निभाई, ब्रह्मा जी ने दिया कमंडल भेंट चढ़ाई। विश्वकर्मा ने अद्भुत एक फरसा दे दीना, शेष नाग ने छत्र माता की भेंट कीना। वस्त्र आभूषण नाना भांति देवन पहनाए, रतन जड़ित मैया के सिर पर मुकुट सहाय। दोहा, आद भवानी ने सुनी देवन विनय पुकार, असुरों के सहार को हुई सिंह सवार। रणचंडी ज्वाला बनी हाथ लिए हथियार, सब देवों ने मिल कभी कीनी जय जयकार। चली सिंह चढ़ दुर्गा भवानी, देव सैन को साथ लिए। सब हथियार सजाए रण के, अति भयानक रूप किए। महिषासुर राक्षस ने जब ये समाचार उनका पाया, लेकर असुरों की सेना जल्दी रणभूमि में आया। दोनों दल जब हुए सामने रणभूमि में लड़ने लगे, क्रोधित हो रणचंडी चली, लाशों पर लाशें पड़ने लगे। भगवती का ये रूप देख असुरों के दिल थे कांप रहे, लड़ने से घबराते थे, कुछ भाग गए कुछ हाँप रहे। असुरों के साथ करोड़ों हाथी घोड़े सेना में आए, देख के दल महिषासुर का व्याकुल हो देवता घबराए। रणचंडी ने दशों दिशाओं में वो हाथ फैलाए थे, युद्ध भूमि में लाखों दैत्यों के सिर काट गिराए थे। देवी सेना भाग उठी, रह गई अकेली दुर्गा ही, महिषासुर सेना के सहित ललकारता आगे बढ़ा। तभी उस दुर्गा अष्टभुजी माँ ने रण भूमि में लंबे सांस लिए, श्वास श्वास में अम्बा जी ने लाखों ही गण प्रकट किए। बलशाली गण बढ़े वो आगे, सजे सब हथियारों से, गूंज उठा आकाश तभी माता की जय जयकारों से। पृथ्वी पर असुरों के लहू की लाल नदी वह बहती थी, बच नहीं सकता दैत्य कोई, ललकार के देवी कहती थी। लकड़ी के ढेरों को अग्नि जैसे भस्म बनाती है, वैसे ही शक्ति की शक्ति दैत्य मिटाती जाती है। सिंह चढ़ी दुर्गा ने पल में दैत्यों का संहार किया, पुष्प देवों ने बरसाए माता का जय जयकार किया। चमन जो श्रद्धा प्रेम से दुर्गा पाठ को पढ़ता जाएगा, दुखों से वह रहेगा बचता, मन वांछित फल पाएगा। दोहा, हुआ समाप्त दूसरा दुर्गा पाठ अध्याय। चमन भवानी की दया, सुख संपत्ति घर आए। जय माँ काली। तीसरा अध्याय। दोहा, चक्षुर ने निज सेना का सुनी जबी संहार, क्रोधित होकर लड़ने को आप हुआ तैयार। ऋषि मेधा ने राजा से फिर कहा, सुनो तृतीय अध्याय की अब कथा। महायोद्धा चक्षुर था अभिमान में, गर्जता हुआ आया मैदान में। वह सेनापति असुरों का वीर था, चलाता महाशक्ति पर तीर था। मगर दुर्गा ने तीर काटे सभी, कई तीर देवी चलाए तभी। जब भी तीर तीरों से टकराते थे तो दिल शूरवीरों के घबराते थे। तभी शक्ति ने अपनी शक्ति चला, वह रथ असुर का टुकड़े टुकड़े किया। असुर देख बलमा का घबरा गया, खड़ग हाथ ले लड़ने को आ गया। किया वार गर्दन पे जब शेर की, बड़े वेग से खड़ग मारी तभी। बुझा शक्ति पर मारा तलवार को, वह तलवार टुकड़े गई लाखों। असुर ने चलाई जो त्रिशूल भी, लगी माता के तन को वह फूल सी। लगा कांपने देख देवी का बल, मगर क्रोध से चैन पाया न पल। असुर हाथी पर माता थी शेर पर, लाई मौत थी दैत्य को घेर कर। उछल सिंह हाथी पे ही जा चढ़ा, वह माता का सिंह दैत्य से जा लड़ा। जब ही लड़ते लड़ते गिरे पृथ्वी पर, बड़ी भद्रकाली तभी क्रोध कर असुर दल का सेनापति मारकर चली काली के रूप को धार कर। गर्जती खड़ग को चलाती हुई वह दुष्टों के दल को मिटाती हुई, पवन रूप हलचल मचाती हुई असुर दल जमी पर सुलाती हुई। लहू की वह नदियां बहाती हुई, नए रूप अपने दिखाती हुई। दोहा, महाकाली ने असुरों की जब सेना दी मार, महिषासुर आया वहां रूप भैंसे का धार। सवैया, गर्ज उसकी सुनकर लगे भागने गण, कई भागतों के असुर
ने सहारा, खुरों से दबाकर कई पीस डाले, लपेट अपनी पूंछ में कईयों को मारा। जमी आसमां को गर्ज से हिलाया, पहाड़ों को सींगों से उसने उखाड़ा। श्वासों से बेहोश लाखों ही कीने, लगे करने देवी के गण हाहाकारा। विकल अपनी सेना को दुर्गा ने देखा, चढ़ी सिंह पर मार किलकार आई। लिए शंख चक्र गदा पद्म हाथों, व त्रिशूल पर साले तलवार आई। किया रूप शक्ति ने चंडी का धारण, व दैत्यों का करने थी संहार आई। लिए बांध भैंसे को निज पाश में झट, असुर ने वो भैंसे की दे पलटाई। बिना शेर सम्मुख लगा गर्जने वो, तो चंडी ने हाथों में परसा उठाया। लगी काटने दैत्य के सिर को दुर्गा, तो तज सिंह का रूप नर बन के आया। जो नर रूप की माले गर्दन उड़ाई, तो गज रूप धारण किया बिलबिलाया। लगा खींचने शेर को सूंड से जब, तो दुर्गा ने सूंड को काट गिराया। कपट माया कर दैत्य ने रूप बदला, लगा भैंसा बनके उपद्रव मचाने। तभी क्रोधित होकर जगत मात चंडी, लगी नेत्रों से अग्नि बरसाने। धमकते हुए मुख से प्रकटी ज्वाला, लगी अब असुरों को ठिकाने लगाने। उछल भैंसे की पीठ पर जा चढ़ी, वह लगी पाँवों से उसकी देह को दबाने। दिया काट सर भैंसे का खड़ग से जब, तो आधा ही तन असुर का बाहर आया। तो त्रिशूल जगदम्बे ने हाथ लेकर महादुष्ट का शीश धड़ से उड़ाया। चली क्रोध से मैया ललकारती तब, किया पल में दैत्यों का सारा सफाया। चमन पुष्प देवों ने मिलकर गिराया, अप्सराओं व गंधर्वों ने राग गाया। तृतीय अध्याय में है महिषासुर संहार, चमन पड़े जो प्रेम से मिटते कष्ट उपार। जय मां काली। चौथा अध्याय। आदिशक्ति ने जब किया महिषासुर का नाश, सभी देवता आ गए तब माता के पास। मुख प्रसन्न से माता के चरणों में शीश झुकाए, करने लगे वह स्तुति मीठे बैन सुनाए। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीश झुकाते हैं, तेरी जय जयकार मनाते हैं। जय जय अम्बे, जय जगदम्बे, जय दुर्गा आदि भवानी की, जय जय शक्ति महारानी की, जय अभेदान वरदानी की, जय अष्टभुजी कल्याणी की। तुम महातेज शक्तिशाली, तुम ही हो अद्भुत बलवाली, तू रणचंडी तू महाकाली, तुम दासों की हो रखवाली, हम तेरे ही गुण गाते हैं। तुम दुर्गा बनकर तारती हो, चंडी बन दुष्ट संहारती हो, काली रण में ललकारती हो, शक्ति तुम बिगड़ी संवारती हो, हम तेरे ही गुण गाते हैं। हर दिल में वास तुम्हारा है, तेरा ही जगत पसारा है, तुमने ही अपनी शक्ति से बलवान दैत्यों को मारा है, हम तेरे ही गुण गाते हैं। ब्रह्मा विष्णु महादेव बड़े तेरे दर पर कर जोड़ खड़े, वर पाने को चरणों में पड़े, शक्ति पाजा दैत्यों से लड़े, हम तेरे ही गुण गाते हैं। हर विद्या का है ज्ञान तुझे, अपनी शक्ति पर मान तुझे, हर एक की पहचान तुझे, हर दास का माता ध्यान तुझे, हम तेरे ही गुण गाते हैं। ब्रह्मा जब दर पर आते हैं, वेदों का पाठ सुनाते हैं, विष्णु जी चवर झुलाते हैं, शिव शंभू नाद बजाते हैं, हम तेरे ही गुण गाते हैं। तू भद्रकाली है कहलाई, तू पार्वती बनकर आई दुनिया के पालन करने को, तू आदि शक्ति है महामाई, हम तेरे ही गुण गाते हैं। भूखों को अन्न खिलाए तू, भक्तों के कष्ट मिटाए तू दयावान दाती मेरी, हर मन की आस पुजाए तू, हम तेरे ही गुण गाते हैं। निर्धन के तू भंडार भरे, तू पतितों का उद्धार करे, तू अपनी शक्ति दे करके भवसागर से भी पार करे, हम तेरे ही गुण गाते हैं। है त्रिलोकी में वास तेरा, हर जीव है मैया दास तेरा, गुण गाता जमी आकाश तेरा, हमको भी है विश्वास तेरा, हम तेरे ही गुण गाते हैं। दुनिया के कष्ट मिटा माता, हर एक की आस पुजा माता, हम और नहीं कुछ चाहते हैं, बस अपना दास बना माता, हम तेरे ही गुण गाते हैं। तू दया करे तो मान भी हो, दुनिया की कुछ पहचान भी हो, भक्ति से पैदा ज्ञान भी हो, तो कृपा करे कल्याण भी हो, हम तेरे ही गुण गाते हैं। देवों ने प्रेम पुकार करी, माँ अम्बे झट प्रसन्न हुई, दर्शन देकर जग की जननी तब मधुर वाणी से कहने लगी, मांगो वरदान जो मन भाए। देवों ने कहा तब हर्षाए, जब भी हम प्रेम से याद करें माँ देना दर्शन दिखलाए, हम तेरे ही गुण गाते हैं। तब भद्रकाली ये बोल उठी, तुम करोगे याद मुझे जब ही, मैं संकट दूर करूं तभी। इतना कहकर अंतर ध्यान हुई, तब चमन खुशी से सबने कहा, जय जगतारनी भवानी माँ, हम तेरे ही गुण गाते हैं। वेदों ने पार ना पाया है, कैसी शक्ति महामाया है, लिखते लिखते ये दुर्गा पाठ मेरा भी मन हर्षाया है। नादान चमन पे दया करो, शारदा माता सिर हाथ धरो, जो पाठ प्रेम से पढ़ जाए, मुँह मांगा माता वर पाए, सुख संपत्ति उसके घर आए।
हर समय तुम्हारे गुण गाए, उसके दुख दर्द मिटा देना, दर्शन अपना दिखला देना, हम तेरे ही गुण गाते हैं। जयकार स्तोत्र ये पढ़े जो मन चितलाए, भगवती माता उसके सब देगी कष्ट मिटाए। माता के मंदिर में जा 7 बार पाठ जो करें, शक्ति के वरदान से सिद्ध कामना होए। चमन निरंतर जो पढ़े पाठ एक ही बार, सदा भवानी सुख दे भरती रहे भंडार। इस स्तोत्र को प्रेम से जो भी पढ़े सुनाए, हर संकट में भगवती होवे आन सहाय। मान इज्जत सुख संपत्ति मिले चमन भरपूर, दुर्गा पाठी से कभी रहे न मैया दूर। चमन की रक्षा सदा ही करो जगत महारानी, जगदम्बे महाकालिका चंडी आदि भवानी। जय माँ काली। 5वां अध्याय। ऋषिराज कहने लगे, सुन राजन मन लाए, दुर्गा पाठ का कहता हूँ 5वां मैं अध्याय। एक समय शुंभ निशुंभ दो हुए दैत्य बलवान, जिनके भय से कांपता था ये सारा जहान। इंद्र आदि को जीत कर लिया सिंहासनशीन, खोकर ताज और तख्त को हुए देवता दीन। देवलोक को छोड़कर भागे जान बचाए, जंगल जंगल फिर रहे संकट से घबराए। तभी याद आया उन्हें देवी का वरदान, याद करोगे जब मुझे करूंगी मैं कल्याण। तभी देवताओं ने स्तुति करी, खड़े हो गए हाथ जोड़े सभी। लगे कहने हैं मैया उपकार कर, तू आ जल्दी दैत्यों का संहार कर। प्रकृति महादेवी भद्रा है तू, तू ही गौरी दात्री व रुद्रा है तू। तू है चंद्र रूपा तू सुखदायिनी, तू लक्ष्मी सिद्धि है सिंहवाहिनी। है बेअंत रूप और कई नाम है, तेरा नाम जपते सुबह शाम है। तू भक्तों की कीर्ति तू सत्कार है, तू विष्णु की माया तू संसार है। तू ही अपने दासों की रखवार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, तू हर प्राणी में चेतन आधार है। तू ही बुद्धिमान तू ही अहंकार है, तू ही निंद्रा बन देती दीदार है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही छाया बन के है छाई हुई, शुद्धा रूप सब में समाई हुई। तेरी शक्ति का सब में विस्तार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तृष्णा तू ही क्षमा रूप है, ये ज्योति तुम्हारा ही स्वरूप है। तेरी लज्जा से जग शर्मसार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही शांति बन के धीरज धरावे, तू ही श्रद्धा बन के ये भक्ति बढ़ावे। तू ही कांति तू ही चमत्कार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही लक्ष्मी बन के भंडार करती, तू ही वृत्ति बन के कल्याण करती। तेरा स्मृति रूप अवतार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही दृष्टि बनी तन में विख्यात है, तू हर प्राणी की तात और मात है। दया बन समाई तू दातार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही भ्रांति भ्रम उपजा रही, अधिष्ठात्री तू ही कहला रही। तू चेतन निराकार साकार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही शक्ति है ज्वाला प्रचंड, तुझे पूजता सारा ब्रह्मांड है। तू ही रिद्धि सिद्धि का भंडार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। मुझे ऐसा भक्ति का वरदान दो, चमन का भी उद्धार कल्याण हो। तू दुखिया अनाथों की गम खार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। नमस्कार स्तोत्र को जो पढ़े, भवानी सभी कष्ट उसके हरे। चमन हर जगह वह मददगार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। दोहा। राजा से बोले ऋषि सुन देवन की पुकार, जगदम्बे आई वहाँ रूप पार्वती धार। गंगा जल में जब किया पार्वती ने स्नान, देवों से कहने लगी किसका करते हो ध्यान। इतना कहते ही शिवा हुई प्रकट तत्काल, पार्वती के अंश से धारा रूप विशाल। शिवा ने कहा मुझको है ध्या रहे, ये सब स्तुति मेरी ही गा रहे हैं। शुंभ और निशुंभ के डराए हुए, शरण में हमारी हैं आए हुए। शिवा अंश से बन गई अंबिका, जो बाकी रही वह बनी कालिका। धरे शैल पुत्री ने ये दोनों रूप, बनी एक सुंदर बनी एक रूप। महाकाली जग में विचरने लगी और अम्बे हिमालय पर रहने लगी। तभी चंड और मुंडाए वहाँ, विचरती पहाड़ों में अम्बे जहाँ। अति रूप सुंदर न देखा गया, निरख रूप मोह दिल में पैदा हुआ। कहा जाके फिर शुंभ महाराज जी के देखी है एक सुंदरी आज ही। चढ़ी सिंह पर सैर करती हुई वह हर मन में ममता को भरती हुई। चलो आंखों से देख लो, भा लो, रतन है त्रिलोकी का संभाल लो।
सभी सुख चाहे घर में मौजूद हैं, मगर सुंदरी बिन वो बेसुध हैं। वे बलवान राजा है किस काम का, ना पाया जो साथी ये आराम का। करो उससे शादी तो जानेंगे हम, महलों में लाओ तो मानेंगे हम। ये सुनकर वचन शुंभ का दिल बढ़ा, महाअसुर सुग्रीव से यूं कहा, जाओ देवी से जाके जल्दी कहो कि पत्नी बनो महलों में आ रहो। तभी दूत प्रणाम करके चला हिमालय पे जा भगवती से कहा, मुझे भेजा है असुर महाराज ने, अति योद्धा दुनिया के सरताज ने। वह कहता है दुनिया का मालिक हूँ मैं, इस त्रिलोकी का प्रतिपालक हूँ मैं। रतन है सभी मेरे अधिकार में, मैं ही शक्तिशाली हूँ संसार में। सभी देवता सिर झुकाएं मुझे, सभी विपता अपनी सुनाएं मुझे। अति सुंदर तुम स्त्री रतन हो क्यों नष्ट करती सुंदरताई को। बनो मेरी रानी तो सुख पाओगी, ना भटकोगी बन में ना दुख पाओगी। जवानी में जीना वो किस काम का, मिला ना विशेष सुख जो आराम का। जो पत्नी बनोगी तो अपनाऊंगा, मैं जान अपनी कुर्बान कर जाऊंगा। दोहा। दूत की बातों पर दिया देवी ने ना ध्यान, कहाँ डांट कर सुन अरे मूर्ख खोल के कान। सुना मैंने वे दैत्य बलवान है, वे दुनिया में शहजोर धनवान है। सभी देवता हैं उससे हारे हुए, छिपे फिरते हैं डर के मारे हुए। ये माना कि रत्नों का मालिक है वो, सुना ये भी सृष्टि का पालक है वो। मगर मैंने भी एक प्रण ठाना है, तभी ना असुर का हुक्म माना है। जिसे जग में बलवान पाऊंगी मैं, उसे कंत अपना बतनाऊंगी मैं। जो है शुंभ ताकत के अभिमान में, तो भेजो उसे आए मैदान में। दोहा। कहा दूत ने सुंदरी ना कर यूं अभिमान, शुंभ निशुंभ है दोनों ही योद्धा अति बलवान। उनसे लड़कर आज तक जीत सका ना कोई, तू झूठे अभिमान में काहे जीवन खोए। अम्बा बोली दूत से बंद करो उपदेश, जाओ शुंभ निशुंभ को दो मेरा संदेश। चमन कहे दैत्य जो वह फिर कहना आए, युद्ध की प्रतिज्ञा मेरी देना सब समझाए। जय माँ काली। छठा अध्याय नवदुर्गा के पाठ का छठा है ये अध्याय, जिसके पढ़ने सुनने से जीव मुक्त हो जाए। ऋषिराज कहने लगे, सुन राजन मन लाए, दूत ने आकर शुंभ को दिया हाल बतलाए। सुनकर सब वृतांत को हुआ क्रोध से लाल, धूम लोचन सेनापति बुला लिया तत्काल। आज्ञा दी उस असुर ने, सेना लेकर जाओ, केशों से तुम पकड़कर उस देवी को लाओ। पाकर आज्ञा शुंभ की चला दैत्य बलवान, सेना 60,000 ले जल्दी पहुंचा आन। देखा हिमालय शिखर पर बैठी जगत आधार, क्रोध में तब सेनापति बोला यूं ललकार, चलो खुशी से आप ही मम स्वामी के पास, नहीं तो गौरव का तेरे कर दूंगा मैं नाश। सुने भवानी ने वचन बोली तज अभिमान, देखूं तो सेनापति कितना है बलवान। मैं अबला तब हाथ से कैसे जान बचाऊं, बिना युद्ध पर किस तरह साथ तुम्हारे जाऊं। लड़ने को आगे बढ़ा सुनकर वचन दलेर, दुर्गा ने हुंकार से किया भस्म का ढेर। सेना तब आगे बढ़ी चले तीर पर तीर, कट कट कर गिरने लगे सिर से जुदा शरीर। माने तीखे बाणों की वो वर्षा बरसाई, दैत्यों की सेना सभी गिरी भूमि पे आई। सिंह ने भी कर गर्जना लाखों दिए सहार, सीने दैत्यों के दिए निज पंजों से फाड़। लाशों के थे लग रहे रणभूमि में ढेर, चहुं तरफा था फिर रहा जगदम्बा का शीर। धूम लोचन और सेना के मरने का सुनहाल, दैत्यराज की क्रोध से हो गई आंखें लाल। चंड मुंड तब दैत्यों से बोला यूं ललकार, सेना लेकर साथ तुम जाओ हो होशियार। मारो जाकर सिंह को देवी लाओ साथ, जीती घर न आए तो करना उसका घात। देखूंगा उस अंबे को कितनी बलवाली, जिसने मेरी सेना ये मार सभी डाली। आज्ञा पाकर शुंभ की चले दैत्य बलबीर, चमन इन्हें ले जा रही मरने को तकदीर। जय माँ काली। सातवां अध्याय चंड मुंड चतुरंगणी सेना को ले साथ, अस्त्र शस्त्र ले देवी से चले करने दो हाथ। गए हिमालय पर जब भी दर्शन सबने पाए, सिंह चढ़ी माँ अंबिका खड़ी वहाँ मुस्कुराए। लिए तीर तलवार दैत्य माता पे धाए, दुष्टों ने शस्त्र देवी पे कई बरसाए। क्रोध से अम्बा की आंखों से भरी जो लाली, निकली दुर्गा के मुख से तभी महाकाली। खा लपेटी चीते की गल मुंडन माला, लिए हाथ में खप्पर और एक खड़ग विशाला। लपलप करती लाल जुबा मुँह से थी निकाली, अति भयानक रूप
से फिरती थी महाकाली। अट्टहास कर गरजी तब दैत्यों में धाई, मार धाड़ करके कीनी असुरों की सफाई। पकड़ पकड़ बलवान दैत्य सब मुंह में डाले, पाँव नीचे पीस दिए लाखों मतवाले। रुंडों की माला में काली शीश प्रोए, कईयों ने तो प्राण ही डर के मारे खोए। चंड मुंड ये नाश देख आगे बढ़ आए, महाकाली ने तब अपने कई रंग दिखाए। खड्ग से ही कई असुरों के टुकड़े कर दीने, खप्पर भर भर कर लहू लगी दैत्यों का पीने। दोहा। चंड मुंड का खड्ग से लीना शीश उतार, आ गई पास भवानी के मार एक किलकार। कहा काली ने दुर्गा से, किए दैत्य सहार, शुंभ ने शुंभ को अपने ही हाथों देना मार। तब अम्बे कहने लगी, सुन काली मम बात, आज से चामुंडा तेरा नाम हुआ विख्यात। चंड मुंड को मार कर आई हो तुम आप, आज से घर कर होवेगा नाम तेरे का जाप। जो श्रद्धा विश्वास से सप्तम पढ़े अध्याय, महाकाली की कृपा से संकट सब मिट जाए। नवदुर्गा का पाठ ये चमन करे कल्याण, पढ़ने वाला पाएगा मुंह मांगा वरदान। जय माँ काली। आठवां अध्याय। दोहा। काली ने जब कर दिया चंड मुंड का नाश, सुनकर सेना का मरण हुआ निशुंभ उदास। तभी क्रोध करके बढ़ा आप आगे, इकट्ठे किए दैत्य जो रण से भागे। कुलों की कुलें असुरों की ली बुलाई, किया हुक्म अपना उन्हें तब सुनाई। दिया हुक्म अपना उन्हें तब सुनाई, चलो युद्ध भूमि में सेना सजा के, फिरो देवियों का निशा तुम मिटा के। अध्या युद्ध और शुंभ थे दैत्य योद्धा, भरा उनके दिल में भयंकर क्रोधा। असुर रक्त बीज को ले साथ दाए, चले काल के मुंह में सेना सजाए। मुनि बोले राजा व शुंभ अभिमानी, चला आप भी हाथ में धनुष तानी। जो देवी ने देखा नई सेना आई, धनुष की तभी डोरी माँ ने चढ़ाई। वह टंकार सुन गूंजा आकाश सारा, महाकाली ने साथ किलकार मारा। किया सिंह ने भी शब्द फिर भयंकर, आए देवता ब्रह्मा विष्णु व शंकर। हरि कंश से रूप देवी ने धारा, वह निज नाम से नाम उनका पुकारा। बनी ब्रह्मा के अंश देवी ब्रह्माणी, चढ़ी हंसमाला कमंडल निशानी। चढ़ी बैल त्रिशूल हाथों में लाई, शिवा शक्ति शंकर की जग में कहलाई। वह अम्बा बनी स्वामी कार्तिक की अंशी, चढ़ी गरुड़ आई जो थी विष्णु वंशी। वाराह अंश से रूप वाराही आई, वह नरसिंह ने नरसिंगी कहलाई। ऐरावत चढ़ी इंद्र की शक्ति आई, महादेव जी तब ये आज्ञा सुनाई। सभी मिलके दैत्यों का संहार कर दो, सभी अपने अंशों का विस्तार कर दो। दोहा। इतना कहते ही हुआ भारी शब्द अपार, प्रकटी देवी चंडिका रूप भयानक धार। घोर शब्द से गर्ज कर कहा शंकर से, जाओ बनो दूत संदेश जे दैत्यों को पहुंचाओ। जीवित रहना चाहते हैं तो जा बसे पाताल, इंद्र को त्रिलोक का दें वह राज्य संभाल। नहीं तो आए युद्ध में तज जीवन की आस, इनके रक्त से बुझेगी महाकाली की प्यास। शिव को दूत बनाने से शिवदूती हुआ नाम, इस चंडी महामाया ने किया घोर संग्राम। दैत्यों ने शिव शंभू की ना मानी एक बात, एक ना बात चले युद्ध करने सभी लेकर सेना साथ। आसुरी सेना ने तभी ली सब शक्तियां घेर, चले तीर तलवार तब हुई युद्ध की छेड़। दैत्यों पर सब देवियां करने लगी प्रहार, छिन्न भर में होने लगा असुर सेना सहार। दशों दिशाओं में मचा भयानक हाहाकार, नवदुर्गा का छा रहा था वहां तेज अपार। सुन काली की गर्जना हुए व्याकुल वीर, चंडी ने त्रिशूल से दिए कलेजे चीर। शिवदूती ने कर लिए भक्षण कई शरीर, अम्बा की तलवार ने कीने दैत्य अधीर। ये संग्राम देख गया दैत्य खीज, तभी युद्ध करने बढ़ा रक्त बीज। गधा जाते ही मारी बलशाली ने, चलाए कई बाण तब काली ने। लगे तीर सीने से वापस फिरे, रक्त बीज के रक्त कतरे गिरे। रुधिर दैत्य का जब जमी पर बहा, हुए प्रगट फिर दैत्य भी लाखा। फिर उनके रक्त कतरे जितने गिरे, उन्हीं से कई दैत्य पैदा हुए। ये बढ़ती हुई सेना देखी जभी तो घबरा गए देवता भी सभी, विकल हो गई जब सभी शक्तियां। तो चंडी ने महाकालिका से कहा, करो अपनी जीभा का विस्तार तुम, फैलाओ ये मुंह अपना एक बार तुम। मेरे शस्त्रों से लहू जो गिरे, वे धरती के बदले जुबां पर पड़े। लहू दैत्यों का सब पिए जाओ तुम, ये लाशें भी भक्षण किए जाओ तुम। ना इसका जो गिरने लहू पाएगा, तो मारा असुर निश्चय ही जाएगा। दोहा। इतना सुन महाकाली ने किया भयानक वेश, गर्ज से घबराकर हुआ व्याकुल दैत्य नरेश। रक्त बीज ने तब किया चंडी पर प्रहार, रोक लिया त्रिशूल से जगदम्बे ने वार। तभी क्रोध से चंडिका आगे बढ़कर आई, अपनी खड्ग से दैत्य की गर्दन काट गिराई।
शीश कटा तो लहू गिरा, चामुंडा पी गई, रक्त बीज के रक्त से सके ना निश्चर जी। महाकाली मुंह खोल के धाई, दैत्य के रुधिर से प्यास बुझाई। धरती पे लहू गिरने ना पाया, खप्पर भर पी गई महामाया। भयो नाश तब रक्त बीज का, नाची तब प्रसन्न हो कालिका। असुर सेना सब दीन सहारी, युद्ध में भयो कुलाहल भारी। देवता गण तब अति हर्षाए, धरियो शीश शक्ति पद आए। कर जोड़े सब विनय सुनाए, महामाया की स्तुति गाए। चंडिका तब दीनो वरदाना, सब देवन का कियो कल्याणा। खुशी से नृत्य किया शक्ति ने, वर ये चमन दिया शक्ति ने। जो ये पाठ पढ़े या सुनाए, मनवांछित फल मुझसे पाए। उसके शत्रु नाश करूंगी, पूरी उसकी आस करूंगी। मासम पुत्र को मैं पालूंगी, सभी भंडारे भर डालूंगी। दोहा। 3 काल है सत्य शक्ति का, ये शक्ति का वरदान। नव दुर्गा के पाठ से है सबका कल्याण। भक्ति शक्ति मुक्ति का है यही भंडार, इसी के आश्रय चमन हो भव सागर पार। नवरात्रों में जो पढ़े देवी के मंदिर जाए, कहे मारकंडे ऋषि मनवांछित फल पाए। वरदा तीवरदायिनी सबकी आस पुजाए, प्रेम सहित माया की जो भी स्तुति गाए। सिंह सवारी मैया की मन मंदिर जब जाएं, किसी भी संकट से पड़ा भक्त नहीं घबराए। किसी जगह भी शुद्ध हो पढ़े या पाठ सुनाए, चमन भवानी की कृपा उस पर ही हो जाए। नवदुर्गा के पाठ का 8वां ये अध्याय, निज दिन पढ़े जो प्रेम से शत्रु नाश हो जाए। जय मां काली। नवम अध्याय। राजा बोले, ऋषि महिमा सुनी अपार, रक्त बीज को युद्ध में चंडी दिया संहार। कहो ऋषिवर अब मुझे शुंभ निशुंभ का हाल, जगदम्बे के हाथों से आया कैसे काल। ऋषिराज कहने लगे, राजन सुन मन लाए, दुर्गा पाठ का कहता हूँ अब मैं नवम अध्याय। रक्त बीज को जब शक्ति ने रण में मारा, चला युद्ध करने निशुंभ ले कटक अपारा। चारों ओर से दैत्यों ने शक्ति को घेरा, तभी चढ़ा महाकाली को भी क्रोध घनेरा। महापराक्रमी शुंभ लिए सेना को आया, गदा उठाकर महाचंडी को मारंधाया। देवी और दैत्यों के तीर लगे फिर चलने, बड़े बड़े बलवान लगे मिट्टी में मिलने। रण में लगी चमकाने वो तीखी तलवारें, चारों तरफ लगी होने भयंकर ललकारें। दैत्य लगा रणभूमि में माया दिखलाने, एक से लगा अनेक वह अपने रूप बनाने। चंडी काली अम्बा ने त्रिशूल चलाए, क्षण भर में वह योद्धा सारे मार गिराए। शुंभ ने अपनी गदा घुमा देवी पर डाली, काली ने तीखी त्रिशूल से काट वह डाली। सिंह चढ़ी अम्बा ने कर प्रलय दिखलाई, चंडी के खंड ने हाहाकार मचाई। भर भर खप्पर दैत्यों का लहू पी गई काली, पृथ्वी और आकाश में छाई खून की लाली। अष्टभुजी ने शुंभ के सीने मारा भाला, दैत्यों को मूर्छित करके उसे पृथ्वी पर डाला। शुंभ गिरा तो चला निशुंभ, भरा मन क्रोधा, अट्टहास कर गरजा वह बलशाली योद्धा। दोहा। अष्टभुजी ने दैत्यों की मारा छाती तीर, हुआ प्रकट फिर दूसरा छाती से बलबीर। बढ़ा वह दुर्गा की तरफ हाथ लिए हथियार, खड़ग लिए चंडी बड़ी किया दैत्य संहार। शिवदूती ने खा लिए सेना के सब वीर, को मारी छोड़े तभी धनुष से लाखों तीर। ब्रह्माणी ने मंत्र पढ़ फेंका उन पर नीर, भस्म हुई सेना सभी देवन बांधा धीर। सेना सहित निशुंभ का हुआ रण में संहार, त्रिलोकी में मच गया माँ का जय जयकार। चमन नवम अध्याय की कथा कही सुखसार, पाठ मात्र से ही मिटे भीष्म कष्ट अपार। जय माँ काली। दसवां अध्याय। दोहा। ऋषिराज कहने लगे, मारा गया निशुंभ, क्रोध भरा विमान से भोला भाई शुंभ। अरे चतुर दुर्गा तुझे लाज जरा ना आए, करती है अभिमान तू बल औरों का पाए। जगदाती बोली तभी दुष्ट तेरा अभिमान, मेरी शक्ति को भला सके कहाँ पहचान। मेरा ही त्रिलोक में है सारा विस्तार, मैंने ही उपजाया है ये सारा संसार। चंडी काली इंद्री सभी मेरा रूप, एक हूँ मैं ही अंबिका मेरे सभी स्वरूप। मैं ही अपने रूपों में एक जान हूँ, अकेली महाशक्ति बलवान हूँ। चढ़ी सिंह पर दाती ललकारती, भयानक अति रूप भी धारती। बड़ा शुंभ आगे गरजता हुआ, गधा को घुमाता तरचता हुआ। तमाशा लगे देखने देवता, अकेला असुरराज था लड़ रहा। अकेली थी दुर्गा इधर लड़ रही, वह हर वार पर आगे थी बढ़ रही। असुर ने चलाए हजारों ही तीर, जरा भी हुई ना वह मैया अधीर। तभी शंभू ने
तभी शुंभ ने हाथ मुगदर उठाया, असुर माया कर दुर्गा पर वह चलाया। तो चक्र से काटा भवानी ने वो, गिरा धरती पर होके वह टुकड़े दो। उड़ा शुंभ आकाश में आ गया, वह ऊपर से प्रहार करने लगा। तभी की भवानी ने ऊपर निगाह, तो मस्तक का नेत्र वहीं खुल गया। हुई ज्वाला उत्पन्न, बनी चंडी वो, उड़ी वायु में देख पाखंडी को। फिर आकाश में युद्ध भयंकर हुआ, वहाँ चंडी से शुंभ लड़ता रहा दोहा। मारा रणचंडी ने तब थप्पड़ एक महान, हुआ मूर्छित धरती पे गिरा शुंभ बलवान। जल्दी उठकर हो खड़ा किया घोर संग्राम, दैत्य के उस पराक्रम से कांपे देव तमाम। बड़ा क्रोध में अम्बा मुंह खोलकर, गर्ज कर भयानक शब्द बोलकर लगा कहने, कच्चा चबा जाऊंगा, निशा आज तेरी मिटा जाऊंगा। क्या सम्मुख तेरी मेरी औकात है, तरस करता हूँ नारी की जात है। मगर तूने सेना मिटाई मेरी, अगन क्रोध तूने बढ़ाई मेरी। मेरे हाथों से बचने ना पाओगी, मेरे पाँव के नीचे पिस जाओगी। ये कहता हुआ दैत्य आगे बढ़ा, भवानी को ये देख गुस्सा चढ़ा। चलाया वो त्रिशूल ललकार कर, गिरा कटके सिर दैत्य का धरती पर। किया दुष्ट असुरों का माँ ने संहार, सभी देवताओं ने की जय जयकार। खुशी से वे गंधर्व गाने लगे, नृत्य करके माँ को रिझाने लगे। चमन चरणों में सिर झुकाते रहे, वे वरदान मैया से पाते रहे। यही पाठ है 10वें अध्याय का, जो प्रीति से पढ़ श्रद्धा से गाएगा, वह जगदम्बे की भक्ति पा जाएगा। शरण में जो मैया की आ जाएगा दोहा। आद भवानी की कृपा मनोकामना पाए, चमन जो दुर्गा पाठ को पढ़े सुने और गाए। कली काल विकराल में जो चाहो कल्याण, आद शक्ति जग जननी का करो प्रेम से ध्यान। श्री दुर्गा स्तुति का करो पाठ चमन दिन रैन, कृपा से आद भवानी की मिलेगा सच्चा चैन। जय माँ काली। 11वां अध्याय। ऋषिराज कहने लगे, सुनो ए पृथ्वी नरेश, महाअसुर संहार से मिट गए सभी कलेश। इंद्र आदि सभी देवता टली मुसीबत जान, हाथ जोड़कर अम्बे का करने लगे गुणगान। तू रखवाली माँ शरणागत की करे, तू भक्तों के संकट भवानी हरे। तू विश्वेश्वरी बन के है पालती, शिवा बन के दुख सिर से है टालती। तू काली बचाए महाकाल से, तू चंडी करे रक्षा जंजाल से। तू ब्रह्माणी बन रोग देवे मिटा, तू तेजोमयी तेज देती बढ़ा। तू माँ बन के करती हमें प्यार है, तू जगदम्बे बन भरती भंडार है। कृपा से तेरी मिलते आराम है माता तुम्हें लाखों प्रणाम है। तू त्रिनेत्र वाली तू नारायणी, तू अम्बे महाकाली जगतारनी। गुणों से है पूर्ण मिटाती है दुख, तू दासों को अपने पहुँचाती है सुख। चढ़ी हंस वीणा बजाती है तू, तभी तो ब्रह्माणी कहलाती है तू। वाराही का रूप तुमने बनाया, बनी वैष्णवी और सुदर्शन चलाया। तू नरसिंह बन दैत्य संहारती, तू ही वेदवाणी तू ही स्मृति। कई रूप तेरे कई नाम हैं, है माता तुम्हें लाखों प्रणाम है। तू ही लक्ष्मी श्रद्धा लज्जा कहावे, तू काली बनी रूप चंडी बनावे। तू मेघा सरस्वती तू शक्ति निद्रा, तू सर्वेश्वरी दुर्गा तू मात इंद्रा। तू ही नैना देवी तू ही मात ज्वाला, तू ही चिंतपूर्णी तू ही देवी भाला। चमक दामनी में है शक्ति तुम्हारी, तू ही पर्वतों वाली माता महतारी। तू ही अष्टभुजी माता दुर्गा भवानी, तेरी माया मैया किसी ने ना जानी। तेरे नाम नव दुर्गा सुखधाम है माता तुम्हें लाखों प्रणाम है। तुम्हारा ही यश वेदों ने गाया है, तुझे भक्तों ने भक्ति से पाया है। तेरा नाम लेने से टलती बलाएं, तेरे नाम दासों के संकट मिटाएं। तू महामाया है पापों को हरने वाली, तू उद्धार पतितों का है करने वाली। दोहा। स्तुति देवों की सुनी माता हुई कृपाल, हो प्रसन्न कहने लगी दाती दीन दयाल। सदा दासों का करती कल्याण हूँ, मैं खुश होके देती ये वरदान हूँ। जब ही पैदा होंगे असुर पृथ्वी पर, तभी उनको मारूंगी मैं आन कर। मैं दुष्टों के लहू का लगाऊंगी भोग, तभी रक्तदंता कहेंगे ये लोग। बिना गर्भ अवतार धारूंगी मैं, तो शत आक्षी बन निहारूंगी मैं। बिना वर्षा के अन्न उपजाऊंगी, अपार अपनी शक्ति मैं दिखलाऊंगी। हिमालय गुफा में मेरा वास होगा, ये संसार सारा मेरा दास होगा। मैं कलयुग में लाखों फिरूं रूपधारी, मेरी योगनियाँ बनेंगी बीमारी। जो दुष्टों के रक्तों को पिया करेंगी, वे कर्मों का भुगतान किया करेंगी। दोहा। चमन जो सच्चे प्रेम से शरण हमारी आए,
उसके सारे कष्ट में दूंगी आप मिटाए। प्रेम से दुर्गा पाठ को करेगा जो प्राणी, उसकी रक्षा सदा ही करेंगी महारानी। बढ़ेगा 14 भवन में उस प्राणी का मान, चमन जो दुर्गा पाठ की शक्ति जाए जान। एकादश अध्याय में स्तुति देवन कीन, अष्टभुजी माँ दुर्गा ने सब विपता हर लीन। भाव सहित इसको पढ़ो जो चाहे कल्याण, मुंह मांगा देती चमन है दाती कल्याण। जय माँ काली। 12वां अध्याय। द्वादश अध्याय में है माँ का आशीर्वाद। सुनो राजा तुम मन लगा देवी देव संवाद। महालक्ष्मी बोली तभी करे जो मेरा ध्यान, निज दिन मेरे नामों का जो करता है गान। बधाई उसकी सभी करती हूँ मैं दूर, उसके ग्रह सुख संपत्ति भरती हूँ भरपूर। अष्टमी नवमी चतुर्दशी करके एकाग्रजित, मन कर्म वाणी से करे पाठ जो मेरा नित। उसके पाप व पापों से उत्पन्न हुए क्लेश, दुख दरिद्रता सभी मैं करती हूँ दूर हमेश। प्रियजनों से होगा ना उसका कभी वियोग, उसके हर एक काम में दूंगी मैं सहयोग। शत्रु डाकू राजा और शस्त्र से बच जाए, जल में वह डूबे नहीं ना ही अग्नि जलाए। भक्ति पूर्वक पाठ जो पढ़े जा सुने सुनाए, महामारी बीमारी का कष्ट न कोई आए। जिस घर में होता रहे मेरे पाठ का जाप, उस घर की रक्षा करूं मेट सभी संताप। ज्ञान चाहे अज्ञान से जपे जो मेरा नाम, हो प्रसन्न उस जीव के करूं मैं पूरे काम। नवरात्रों में जो पढ़े पाठ मेरा मन लाए, बिना यतन कीने सभी मनवांछित फल पाए। पुत्र पौत्र धन धाम से करूं उसे संपन्न, सरल भाषा का पाठ जो पढ़े लगाकर मन। बुरे स्वप्न ग्रह दशा से दूंगी उसे बचा, पढ़ेगा दुर्गा पाठ जो श्रद्धा प्रेम बढ़ा। भूत प्रेत पिशाचनी उसके निकट न आए, अपने दृढ़ विश्वास से पाठ जो मेरा गाए। निर्जनवन सिंह व्याग से जान बचाऊं आन, राज्य आज्ञा से भी ना होने दो नुकसान। भंवर से भी बाहर करो लंबी भुजा पसार, चमन जो दुर्गा पाठ पढ़ करेगा प्रेम पुकार। संसारी विपत्तियां देती हूँ मैं टाल, जिसको दुर्गा पाठ का रहता सदा ख्याल। मैं ही रिद्धि सिद्धि हूँ महाकाली विकराल, मैं ही भगवती चंडिका शक्ति शिवा विशाल। भैरव हनुमत मुख गण है मेरे बलवान, दुर्गा पाठी पे सदा करते कृपा महान। इतना कहकर देवी तो हो गई अंतर्ध्यान, सभी देवता प्रेम से करने लगे गुणगान। पूजन करे भवानी का मुंह मांगा फल पाए, चमन जो दुर्गा पाठ को नित श्रद्धा से गाए। वरदाती का हर समय खुला रहे भंडार, इच्छित फल पाए चमन जो भी करे पुकार। 21 दिन इस पाठ को कर ले नियम बनाए, हो विश्वास अटल तो वाक्य सिद्ध हो जाए। 15 दिन इस पाठ में लग जाए जो ध्यान, आने वाली बात को आप ही जाए जान। 9 दिन श्रद्धा विश्वास से करे नव दुर्गा का पाठ, नवनिधि सुख संपत्ति रहे वो शाही ठाठ। 7 दिनों के पाठ से बल बुद्धि बढ़ जाए, 3 दिनों का पाठ ही सारे पाप मिटाए। मंगल के दिन माता के मंदिर करें ध्यान, चमन जैसी मन भावना वैसा हो कल्याण। शुद्धि और सच्चाई हो मन में कपट न आए, तजकर सभी अभिमान न किसी का मन कल पाए। सबका ही कल्याण जो मांगेगा दिन रैन, काल कर्म को परख कर करे कष्ट को सहन। रखे दर्शन के लिए निजतन प्यासे नैन, भाग्यशाली इस पाठ से पाए सच्चा चैन। 12वां अध्याय है मुक्ति का दातार, चमन जीव होकर निडर उतरे भव से पार। जय माँ काली। 13वां अध्याय। ऋषिराज कहने लगे मन में अति हर्षाए, तुम्हें महात्म देवी का मैंने दिया सुनाए। आदि भवानी का बड़ा है जग में प्रभाव, तुम भी मिलकर वैश्य से देवी के गुण गाओ। शरण में पड़ो तुम भी जगदम्बे की, करो श्रद्धा से भक्ति माँ अम्बे की। ये मोह ममता सारी मिटा देवेगी, सभी आज तुम्हारी पूजा देवेगी। तुझे ज्ञान भक्ति से भर देवेगी, तेरे काम पूरे ये कर देवेगी। सभी आश्रय छोड़ गुण गाइयो, भवानी की ही शरण में आइयो। स्वर्ग मुक्ति भक्ति को पाओगे तुम, जो जगदम्बे को ही ध्याओगे तुम। दोहा। चले राजा और वैश्य ये सुनकर शब्द सब उपदेश, आराधना करने लगे वन में सहे क्लेश। मारकंडे बोले तभी सुरथ कियो तप घोर, राज तपस्या का मजा चहूं ओर से शोर। नदी किनारे वैश्य ने डेरा लिया लगा, पूजने लगे मिट्टी की प्रतिमा शक्ति बना। कुछ दिन खा फल फूल को किया तभी निराहार, पूजा करते ही दिए तीनों वर्ष गुजार। हवन कुंड में लहू को डाला काट शरीर, रहे शक्ति के ध्यान में होकर अति गंभीर। हुई चंडी प्रसन्न दर्शन दिखाया, महादुर्गा ने वचन मुँह से सुनाया। मैं प्रसन्न हूँ मांगो वरदान कोई, जो मांगोगे पाओगे
छीनोगे तुम मुझसे सोई। कहा राजा ने, मुझको तो राज चाहिए, मुझे अपना वही तख्त ताज चाहिए। मुझे जीतने कोई शत्रु ना पाए, कोई वैरी माँ मेरे सम्मुख न आए। कहा वैश्य ने, मुझको तो ज्ञान चाहिए, मुझे इस जन्म में ही कल्याण चाहिए। दोहा। जगदम्बे बोली, तभी राजन भोगो राज, कुछ दिन ठहर के पहनोगे अपना ही तुम ताज। सूर्य से लेकर जन्म स्वर्णिक होगा तब नाम, राज करोगे कल्प भर ए राजन सुखधाम। वैश्य तुम्हें मैं देती हूँ ज्ञान का वह भंडार, जिसके पाने से ही तुम होगे भव से पार। इतना कहकर भगवती हो गई अंतर्ध्यान, दोनों भक्तों का किया दाती ने कल्याण। नवदुर्गा के पाठ का 13वां ये अध्याय जगदम्बे की कृपा से भाषा लिखा बनाए। माता की अद्भुत कथा चमन जो पढ़ाए, सिंह वाहनी दुर्गा से मन वांछित फल पाए। ब्रह्मा विष्णु शिव सभी धरे दाती का ध्यान, शक्ति से भक्ति का ये मांगे सब वरदान। अम्बे आद भवानी का यश गावे संसार, अष्टभुजी माँ अंबिके भरती सदा भंडार। दुर्गा स्तुति पाठ से पूजे सबकी आस, सप्तशती का टीका जो पढ़े मान विश्वास। अंग संग दाती फिरे रक्षा करे हमेश, दुर्गा स्तुति पढ़ने से मिटते चमन क्लेश। जय माँ काली। सिद्ध कुंजिका स्त्रोत। हे देवी सुनो, मैं उत्तम कुंजिका स्त्रोत के ज्ञान का उपदेश दूंगा, जिसके प्रभाव से देवी चंडी का पाठ सफल होता है। इसके लिए कवच, अर्गला, कीलक, रहस्य, सूक्तम, ध्यान, न्यास तथा यहाँ तक कि अर्चना की भी आवश्यकता नहीं है। केवल कुंजिका स्त्रोत के पाठ मात्र से दुर्गा पाठ का फल मिल जाता है। ये सिद्ध कुंजिका स्त्रोत बहुत गुप्त और देवताओं के लिए भी दुर्लभ है। हे देवी पार्वती, इसे अपने गुप्त अंग की तरह स्यास गुप्त रखना चाहिए। ये उत्तम कुंजिका स्त्रोत केवल पाठ के द्वारा मारण, मोहन, वशीकरण, स्तंभन व उच्चाटन आदि उद्देश्यों को सिद्ध करता है। मंत्र। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। ओम ग्लौम हूं क्लीं झूम सह ज्वालय ज्वालय ज्वल ज्वल प्रज्वल प्रज्वल। ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे ज्वल हम सम लं शम फट स्वाहा। हे रुद्र के स्वरूप वाली देवी, हे मधु दैत्य को मारने वाली, कैटव विनाशिनी को नमस्कार है। महिषासुर को मारने वाली हे देवी तुम्हें प्रणाम है। शुंभ दानव का वध करने वाली और निशुंभ का नाश करने वाली हे देवी तुम्हें नमस्कार है। हे महादेव, मेरे इस जाप को जागृत व सिद्ध करो। ऐम के रूप में सृष्टि स्वरूपनी, ह्रीम के रूप में जगत का पालन करने वाली और क्लीम के रूप में काम रूपणी व समस्त ब्रह्मांड की बीज रूपणी हे देवी तुम्हें नमस्कार है। चामुंडा के रूप में चंड का नाश करने वाली और यह के रूप में तुम वर देने वाली हो। विचय रूप में तुम सदैव ही निर्भयता देती हो। इस तरह तुम ऐम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच इस मंत्र का स्वरूप हो। धाम धीम धूम के रूप में धुर्जटी अर्थात शिव की तुम पत्नी हो। वाम वीम वो रूप में तुम वाणी की अधिष्ठात्री हो। क्राम क्रीम क्रूम रूप में कालिका देवी हो। हे देवी, शाम शीम शुम के रूप में मेरा कल्याण करो। हुम हुम हुंकार स्वरूपने, जम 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 जम्ब नादिनी, भ्राम भ्रीम भ्रूम के रूप में हे कल्याणकारिणी भैरवी भवानी तुम्हें पुन पुन प्रणाम है। अम कम चम टम तम पम यम शम वीम धूम ऐं वीम हम शम धिजाग्रम। इन सबको तोड़ो और दीप्त करो स्वाहा। पाम पीम पुम रूप में तुम पार्वती पूर्णा हो। खाम खीम खूम के रूप में तुम खेचरी अर्थात आकाश चारणी या हठ योग की खेचरी मुद्रा हो। साम सीम सुम रूप सप्तशती देवी के मंत्र को मेरे लिए सिद्ध करो। ये कुंजिका स्त्रोत्र मंत्र को जगाने के लिए है। इसे भक्तिहीन पुरुषों को नहीं देना चाहिए। हे पार्वती, इसे गुप्त रखो। हे देवी, जो बिना सिद्ध कुंजिका स्त्रोत के सप्तशती का पाठ करता है, उस व्यक्ति को उसी तरह सिद्धि नहीं मिलती जैसे वन में रोना निरर्थक होता है। जय माँ काली।